Good morning. I am Anil Agarwal, former Chief Manager, Punjab National Bank. So one of our subscribers made a series of RTI to know the post vacant in railways, that is Southern Railway. So he hails from South India, so he tried to figure out the post vacant in Southern Railway, and based on those RTIs, he created some data and he wants me to share with you. Now, as per his data, the technician post vacant are 2,951, Group D 382, Station Master 32, JE 114, NTPC 62, overall 3561. Besides this, MTS seat vacant are 773. Now these are the post vacant. Does not mean a recruitment is coming, does not mean this much will be the number of vacancies that will be available in future. But anyhow, there is always an anxiety, there is always a curiosity to know how many posts are vacant. So RTI only tells you vacant position. But here it is not mentioned when this notification will come or when recruitment in railway will start. So be guided accordingly. God bless you all. अब यही बातें हम हिंदी में करेंगे. साउदर्न रेलवे में कितनी पोस्ट वैकेंट है, इसको लेके हमारे एक सब्सक्राइबर ने आरटीआईज डाली और साउदर्न रेलवे में, और साउदर्न रेलवे से संबंधित जो आंकड़े उसे मिले उसको उसने कंपाइल किया और मेरे साथ शेयर किया. उसके आधार पर ये पता लगा कि जो पोस्ट वैकेंट हैं टेक्नीशियन की हैं 2,951, ग्रुप डी की है 382, स्टेशन मास्टर की हैं 32, जेई हैं 114, एनटीपीसी 62, टोटल हैं 3,561 और एमटीएस की 773. ये पोस्ट वैकेंट है. पोस्ट वैकेंट का मतलब है कि रेलवे चाहे तो इन्हें भर सकती है, रेलवे चाहे तो ना भरे. तो ये रिक्रूटमेंट से संबंधित वैकेंसीज नहीं है, ये हमें डिस्टिंक्शन पता होना चाहिए. आरटीआई में कितनी पोस्ट वैकेंट हैं ये पूछा गया, उन्होंने बता दिया है, और इसका प्रोसेस कब शुरू होगा, कब रिक्रूटमेंट होगी या नहीं होगी, अभी इस पे संबंधित कोई सूचना नहीं है. क्योंकि ये जिज्ञासा होती है, जिज्ञासा शांत करने के लिए कैंडिडेट आरटीआई फाइल करते हैं और आरटीआई की कुछ इन्फॉर्मेशन आती है जो हम अपने चैनल पे कवर करते हैं ताकि वाइडर ऑडियंस तक पहुंच सके. पर ये ध्यान रखना है कि ये रिक्रूटमेंट वैकेंसीज नोटिफाइड नहीं है. ठीक है. गॉड ब्लेस यू ऑल.